सर्दियों में अक्सर लोगों को सूखी खांसी हो जाती है। आइए देखते हैं कैसे हम लोग किचन में अवेलेबल सिंपल चीज़ों का यूज़ करके इससे बच सकते हैं और काफ़ी हद तक इसे ठीक भी कर सकते हैं। सरसों या तिल का तेल ले, उसमें थोड़ा सेंधा नमक मिलाकर उसे गुनगुना कर ले और उससे छाती और पीठ पर मालिश करें। ऐसा करने के बाद गर्म पानी से नहा ले या फिर स्टीम ले। इससे हमारी छाती में जमा हुआ कफ धीरे धीरे पिघलने लगता है और हमें खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। मुलेठी का एक छोटा टुकड़ा लेकर उसे मुंह में रखकर धीरे धीरे चबा सकते हैं। 1 कप दूध में 1 लहसुन का टुकड़ा मिलाकर उसे उबाल लें और उस दूध को पिए। रात में सोते समय अगर सूखी खांसी बार बार होती है, इसके लिए अदरक का एक टुकड़ा लें, उस पर काला नमक लगाएं, उसे मुंह में रखकर चबा लें। दूध में 1 चुटकी हल्दी या फिर 2 से 3 काली मिर्च मिलाकर ले सकते हैं।